गिर जा लो। बस इतना ही बचा हुआ है, बाकी सब कंप्लीट है। बस हाँ, बस इतना ही जोड़ना है। घर तो अभी बालू ही भरा रहा है, लेकिन टाइम हमको लग रहा है 3 महीना बाद की मनी करती है। तो वो बता रहा था कि 3 मंथ लगेगा फिनिशिंग में, मार्च तक। हाँ, मार्च तक बता रहा था, क्योंकि वही टोकोनेट वाला मतलब ज़मीन थोड़ा सा आप हो गया कंप्लीट, वो निपटारा हो गया काम तो। लेकिन डे नाइट बहुत चल रहा है, रात दिन कंटिन्यू काम चल रहा है। वही तो समझ रहे हैं, लेकिन हमको नहीं लग रहा है कि ये हो पाएगा। इतना काम अभी काम तो अच्छा खासा बचा हुआ है, जो कि 20 दिन में पॉसिबल नहीं है। ये मुंगेर की तरफ, हाँ, और खगड़िया की तरफ तो अभी एक पिलर ऐसा ही है, मतलब खगड़िया तरफ भी इलाज वगैरह सही है, वो भी सही चल रहा है। लेकिन उसका भी वो बता रहा था कि वही मार्च ही लेगा, तो जब तक दोनों तरफ के काम वर्क नहीं होगा तब तक तो कंप्लीट करेगा नहीं। अरे यार देखो किसके साथ आए हुए हैं तो सब बच्चा। एक सेकंड, अरे यार ये देखो। हाय कर दो, है हाय मोलू, हाय कर दो। सब मेरा है यूट्यूबर फैन। यूट्यूबर फैन आया हुआ है, पूरा की मनी ना चलो दिखाते हैं। फिर भी यार टाइम लग जाएगा यार, खगड़िया तरफ भी बता रहे हैं यार, यहाँ का एक आता है ना, गाड़ी से आता है एक इंजीनियर, मतलब खगड़िया टू इधर समझे ना, गाड़ी ऊपर चढ़ा दिया गया है टूट पर, और मतलब उधर से इधर करता है काम, वर्क करने के लिए इंजीनियर आता है, देखता है, फिर उधर छोड़ देता है, फिर उधर चला जाता है, फिर उधर से आता है, फिर इधर कर देता है। ये रोड तो कंप्लीट हो गया है, रोड कंप्लीट हो गया है। हाँ, अभी तुम सही बोले हो। ये हो सकता है, ये मान सकते हैं, ट्रक नहीं जाने देगा लेकिन मोटरसाइकिल को जाने दे देगा। टाइम लगेगा, करेगा, लेकिन बड़ा हुआ नहीं देखा। ठीक बाय, आते हैं उधर निकालते हैं ट्रेन आ रहा ट्रेन टोटो। है, आना है, कोई दिक्कत ना। देखो यहाँ देखो आओ, ट्रेन आ रहा है। हाँ, तुम भी आओ ना, डरता है। अरे इधर आओ ना, यहाँ रहो ना। और ये
हाय। तो चले चले। ट्रेन देखोगे? ट्रेन देख टायर क्या रे ट्रेन को? गेम देखेगा तो ट्रेन जा रहा है बहुत लड़का है रे। अब जाइए, अब खाना खा के आइए। अरे ये बनता है घुसले कौन सी के लिए रे? अरे ट्रेन रुक गया क्या रे? ट्रेन रुक गया लगता है ब्रिज पे। चल रहा है, धीरे चला रहा है, धीरे चला रहा है। ना रे रुक गेलो। दुकान है, देखते ना धीरे धीरे चल रहा है। चार जाएगा मुंगे स्टेशन उतर से भी। पहाड़ यहाँ से दूर तक दिखा दे रहे। हाँ यानी एक सीधे कर जा है। डर तो नहीं लगता है गंगा जी का पानी। पहाड़ कितना किलोमीटर से देने जा ये? 20 किलोमीटर, 20-25 किलोमीटर। तेरे लोग भी अच्छा लगा पकड़ेगा जगह प्लेटफॉर्म पर बना लगा, खत्म हो गया, पत्ती खत्म हो गया, पत्ती खत्म हो गया होगा इसीलिए आएगा यार। फोटो सेल्फी लेगा? हाँ सेल्फी भी दे। हाँ, चल ना होगा। दौड़ के चलना है, दौड़ के चलिए ना, ये सब से बना हुआ है। चाबी लगता है ना, देख लीजिए। अब गिलासे भी है तो हम लेंगे। अब एक और ऊपर ढाल तो पता उधर। वहाँ तो एक और ऊपर ढाल तो। अरे है जानो। रोड डाब बने था नहीं बहुत 20 साल लगा ये दिले साला। ए पकड़ के चलबू। चल ना तनी आगे चल ना उधर। रुक जा रे, इधर आगे आओ, आगे चलो, आगे आओ, इधर आओ। अरे जाना है ना। रोज आवल है। अब जंख लगे वहाँ देखे। बच्चा अभी जन्म ले लो होता है ओकरा ले बल्ले बल्ले। तो भाई पूरा मुंगेर के पूरा दुनिया दिखता है अच्छा से। अब थोड़ी बात है कि जा है ले तो मेरा वीडियो ले लो। मेरा वीडियो ले लो। और ये ब्रिज है जो कि अच्छा से बन रहा है और बहुत ही बेहतरीन। और ये तो मुंगेर ब्रिज का व्यू एकदम बढ़िया लग रहा है। डोलू मोलू इधर देखिए। डोलू देखो, आप बताओ आप क्या बोलना चाहते हो डोलू भाई? डोलू बताएंगे ये ब्रिज क्या आपको ये ब्रिज ये ब्रिज पसंद आया आपको? हाँ वीडियो ठीक लगा है। ये बच्चे बहुत नटखट हैं। सब्सक्राइब भी करिएगा। हाँ लाइक और सब्सक्राइब बताओ कैसा लगा इसे क्रिकेट खेल सकते हैं कि नहीं? इंडिया में इतना बढ़िया बना हुआ है कि इंडिया पुलिस का मैच आराम से नहीं यार फुटबॉल नहीं है, बॉल और बैट गार्डन में खेलेंगे। मैच हो सकता है कि नहीं? मैं पूछना चाह रहा हूँ इसमें मैच हो सकता है कि नहीं हो सकता, उधर चल जाएगा चले ना उधर से तो
आज टूटा पैसा गिरेली मोबाइल की तोड़ी थी। माल टूट गया शीशा। शीशा देखिए ना, ऐसे करके गिरेगा। कहाँ गिरा? अच्छा तो बस ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो। ये भैया मोबाइल तोड़ दिए हैं। भैया ने मोबाइल देख रहे हैं, इनका ब्रिज पर से मोबाइल गिर गया था। नहीं गिरा, इसीलिए बोलते हैं कि माल लेके ना आओ ना आओ। कितना बार बोला। कहाँ गिरा लेला? 15 मिनट का। अब घर चलिए, अब बहुत देर हो गया। अब घर चलिए। नहीं लाते कितना बढ़िया योगासन देखो तुम, कितना बढ़िया लग रहा है ना। इतना हाइट हो गया है कि योगाश्रम तक हम लोग देख सकते हैं। हैं? अब इससे ज़्यादा हाइट तक तो मकान न है, एगो पीर पहाड़ है कोई। अपन मकान दिखता है यहाँ से। हाँ दिखता नहीं वहाँ देखो, वो क्या दिख रहा है। योगाश्रम के दाग देना पड़ता है। 1970 में ही इतना बड़ा बिल्डिंग बना ले है। तब से खड़े हैं। हाँ? दरार आ गए रे। दरार कंपनी वो यहाँ पिलर होगा। चलेगा ना? लोग कौन है ले? चलो। धीरे से चलो। आराम से बना लो, एक सेकंड का घुमा लो। वो मोलू के आगे, वो मोलू के पीछे थी ना। पहले हम आगे जाएंगे। हाथ पकड़ के। मान लिया ना। इधर वाला ज़्यादा दिन चलेगा, ये ढलैया नहीं है। तो वहाँ खगड़िया से भी दिखाई दे ये लोहा है। रहा है, खगड़िया वाला भी दिखाई दे रहा है। आगे जाना है, उतरना नहीं है। ये भैया उतरने जा रहे थे बिना सीढ़ी के, इन्हें हमें रोका है। लोगों ए रुको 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 रुको, अरे रुको। डर नहीं लगता, चलिए नीचे। धीरे धीरे उतरना, धीरे धीरे ठीक है। धीरे धीरे उतरते हुए, ये बहुत डेंजरस सीढ़ी है। पता है। यहाँ से स्लिप करने का डर रहता है। धीरे धीरे, हाँ धीरे धीरे उतरो। हाँ बोलिए। यस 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 यस, यू आर करेक्ट। कहते तो डर भी लगता है। यस यस यस। अच्छा, कभी ये आदमी का डर लगता है ना। धीरे धीरे उतरिए, धीरे धीरे एकदम उतरिए। बकरी तो हिलता है। धीरे धीरे उतरिए, कोई नहीं, उतरिए उतरिए। अच्छा वहीं रुको। दौड़ भी नहीं सकते। खून लगा निकल रहा है, कब लगा? खून निकल रहा है। ना ना, चलो वो घर पे गिर रहा है। घर पे उन्हें पता। हम
आ जाओ